जब आप भोजन निगलते हैं तो वह आके ग्रास नली के रास्ते से होकर आपके पेट तक जाना चाहिए, पर एक अलग रास्ता होता है जो आपके फेफड़ों तक जाता है, जिसे श्वासनली कहते हैं, और श्वासनली आपकी ग्रास नली के बगल में होती है। अब जब आप निगलते हैं तो आपके गले के मांसल हिस्से श्वासनली पर से हट जाते हैं ताकि खाना उसमें ना जाने पाए, पर कभी कभी अगर आप जल्दी में खाते हैं तो आपके गले के मांसल हिस्से अपना काम नहीं कर पाते और खाना आपकी श्वासनली में चला जाता है, जिसे गलत नली के रूप में भी जाना जाता है।